चलो आज बनाते हैं स्लाइम। अगर ढक्कन नहीं रखूँ ना तो ये ना चिपक जाता है। मैं डाली हूँ थोड़ा सा ग्लू, क्योंकि ग्लू वेस्ट हो जाएगा अगर स्लाइम नहीं बना तो। मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा पानी के बूंद, इतना काफ़ी होगा ना। तो मैं थोड़ा सा इसको मिक्स करें, मुझे नहीं लगता है पड़ेगा गाइस। तो गाइस मैंने थोड़ा सा वैसलीन डाली, क्योंकि मेरे हाथ में ना वैसलीन था एक हाथ में और मैं एक हाथ से डाल रही थी, तो मैं वीडियो नहीं ले पाई। फिर मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा पाउडर, तो ज़्यादा पाउडर हो गया है। तो अब मैं शाम को मिलती हूँ। शाम को हम तक तो एक बार चेक करेंगे, पर 24 आवर्स उसको रखेंगे। तो बाय, अभी पार्ट 2 लाने वाली हूँ।